तो यही वीडियो मैं आपको बनाना सिखाऊंगा, वो भी बहुत ही आसानी से। अगर आप भी ऐसी वीडियो बना के अपने रील्स में अपलोड कर दो ना, तो आपकी वीडियो में ढेर सारे लाइक्स और व्यूज़ आने वाले होंगे। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी कर दो सब्सक्राइब, क्योंकि इस चैनल में आपको रील्स, वायरल वीडियो, एडिटिंग वीडियोस मिलती है और मिलती रहेंगी। तो दोस्तों, आगे अपने मोबाइल की स्क्रीन में सबसे पहले आपको एक एप्लीकेशन डाउनलोड करना है जिसका नाम है VN वीडियो एडिटर। ये वाली एप्लीकेशन आपको प्ले स्टोर में मिल जाएगी। आप वहां जाके इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लीजिएगा। डाउनलोड करने के बाद इस एप्लीकेशन को ओपन कर लेंगे। ओपन कर लेंगे। जैसे ये एप्लीकेशन ओपन हो जाती है, नीचे आपको एक प्लस का आइकन बना हुआ दिखेगा, उसमें आपको कर देना है क्लिक कर देंगे। यहाँ से आपको एक ब्लू कलर का दिखेगा न्यू प्रोजेक्ट, उसमें आपको कर देना है क्लिक कर देंगे। यहाँ से आपको फ़ोटोज़ वाले ऑप्शन में आ जाना है, आ जाएंगे। ऑल में क्लिक करना है। जिस फोल्डर में आपकी फ़ोटोज़ होंगी उस फोल्डर में आपको चले आना है, चलेंगे। यहाँ से आपको अपनी 6 फ़ोटो सेलेक्ट कर लेना है। तो दोस्तों, जल्दी से मैं अपनी यहाँ से 6 फ़ोटो सेलेक्ट कर लेता हूँ। मैंने अपनी यहाँ से 6 फ़ोटो सेलेक्ट कर लिया है। सेलेक्ट करने के बाद नीचे आपको एक ब्लू कलर का टिक वाला ऑप्शन शो होगा, उसमें आपको कर देना है क्लिक कर देंगे। जैसे आप क्लिक करते ना, तो आपकी पूरी फ़ोटोज़ इस एप्लीकेशन में ओपन हो जाएगी। ठीक है, तो ऊपर आपको लिखा हुआ मिलेगा ओरिजिनल, उसमें आपको क्लिक करना है। ठीक है, क्लिक करेंगे। यहाँ से आपको 9:16 जो अपने रील्स का फुल स्क्रीन का साइज़ है उसका सेलेक्ट कर लेंगे, सेलेक्ट कर देंगे। यहाँ से अपन को आगे आना है, तो आप देखेंगे ये ब्लैक कलर का ऑटोमेटिक ऐड हो गया है, तो उसको भी यहाँ से क्लिक करके सिंपली डिलीट कर देंगे। डिलीट करने के बाद अब अपन को क्या करना है, जो फोटो अपने जैसे बीच में ना हो तो उसको बीच में कैसे लेके आना है वो मैं आपको बताता हूँ। जैसे कि मेरी लास्ट वाली फ़ोटो एकदम सेंटर में नहीं है, तो मैं क्या करूँगा, नीचे से क्रॉप वाले ऑप्शन में आ जाऊँगा। ठीक है, यहाँ से आपको 9:16 फिर से क्लिक कर देना है, कर देंगे। और इस तरीके से आपको अपनी फ़ोटो का एडजस्ट करके बीचों बीच में लेके आ जाना है और टिक पे क्लिक कर देंगे। इसी तरीके से आप अपनी सारी फ़ोटोज़ को एडजस्ट कर लेंगे और सेंटर में अपन को लेके आ जाएंगे। ठीक है, ये हो गया। अब इसके बाद अपना मेन काम है, इसमें अपन को म्यूज़िक ऐड करना है। तो ऊपर आपको म्यूज़िक वाला आइकन शो करता है, उसमें आपको करना है क्लिक कर देंगे। फिर यहाँ आपको लिखा हुआ मिलेगा म्यूज़िक, इसमें करना है क्लिक कर देंगे। ऊपर आपको एक प्लस का आइकन बना हुआ दिखता है, उसमें आपको करना है क्लिक करेंगे। 3rd नंबर में आपको एक ऑप्शन शो करेगा एक्सट्रैक्ट फ्रॉम वीडियो। उसका मतलब ये होता है कि आप जिस वीडियो को सेलेक्ट कर लेंगे उसका साउंड बस आ जाएगा, वीडियो नहीं आएगी। तो आपको इसमें क्लिक करना है, क्लिक करेंगे। यहाँ से आपको देखिए ये वाली जो वीडियो है ना, इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, आप वहाँ से भी डाउनलोड कर सकते हैं। और टेलीग्राम चैनल में भी डाल दूँगा, तो टेलीग्राम चैनल का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में है। आपको 2 ऑप्शन दे रहा हूँ, आपको जहाँ से डाउनलोड करना है वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है, तो इस वीडियो को सेलेक्ट कर लेंगे। आप इसके यहाँ से कुछ भी नाम दे सकते हैं। मैं लिख देता हूँ फ़ोटो और ओके में क्लिक कर दूंगा। ठीक है, जैसे फ़ोटो नहीं है तो मैं फ़ोटो 3 कर देता हूँ और ओके में क्लिक कर दूंगा। तो जो नाम आप लिखेंगे वही नाम आपको ऊपर शो करेगा, तो आपको उसी नाम में क्लिक करना है, क्लिक कर देंगे। आपको नीचे शो करेगा म्यूज़िक बीट्स। यह अपना बहुत इंपॉर्टेंट काम है, इसमें अपन को बीट लगाना है और बहुत ईजी तरीके से मैं आपको यहाँ पे बीट लगाना सिखाऊंगा। ठीक है, तो आपको म्यूज़िक बीट में करना है क्लिक कर देंगे क्लिक। तो देखिए अब अपन को पहली बीट लगाना है। देखिए यहाँ पे लगाना अपन को अपनी पहली बीट। तो पहली बीट का अपना टाइम है, आप देख लेंगे 0.36 सेकेंड। ठीक है, तो पहला बीट कैसे लगा देंगे, नीचे आपको जो फ्लैग का ऑप्शन शो करता है रेड कलर का, उसमें आप क्लिक कर देंगे तो आपकी पहली बीट यहाँ से लग जाएगी। ठीक है, तो अपनी पहली बीट है 0.36 सेकेंड। ठीक है, ये हो गया पहली बीट। अब आप ये देखेंगे, आप दूसरी बीट है, दूसरी बीट है 1.92 सेकेंड। ठीक है, 1.92 सेकेंड। ठीक है, यहाँ पर दूसरी बीट लगा लेंगे इस तरीके से। और तीसरे नंबर में आएंगे तो तीसरे नंबर की बीट है 3.39 सेकेंड। ठीक है, ये लगा देंगे तीसरी बीट। फिर चौथी नंबर की आपकी बीट है, चौथी नंबर की बीट है 5.00 सेकेंड। ठीक है, 5 सेकेंड में आपको यहाँ चौथी बीट लगा देना है। और अपनी लास्ट बीट है 5th वाली, उसका भी टाइम आप देख लीजिए, उसका टाइम है 6.44 सेकेंड। ठीक है, तो यहाँ पे आप 5वीं बीट लगा देंगे। 5वीं बीट का मैं टाइम यहाँ पे लिख दूंगा, आपको कैसे लगाना है। ठीक है, और यहाँ से आप जो टिक का ऑप्शन आपको शो करता है, इसमें आपको कर देना है क्लिक कर देंगे। फिर से टिक पे क्लिक कर देंगे, तो आप देखेंगे आपकी 5वीं बीट यहाँ पे लग गई है। ठीक है, तो इसको थोड़ा ऐसे उंगली से अपने जूम कर लेंगे ताकि अपनी बीट आपको अच्छे से यहाँ शो हो जाए। ठीक है, तो उनको अपनी पहली बीट में आना आएगा, पहली बीट में आ जाएंगे इस तरीके से। ये देखिए इस तरीके से आ जाएंगे। तो यहाँ से देखिए आपको स्प्लिट का ऑप्शन शो नहीं होगा। ठीक है, तो आपको अपनी पहली फ़ोटो में क्लिक करना है, इस तरीके से इसको ऐसे दबा के लाना है, यहाँ लाइन तक रोक देंगे। ठीक है, तो ये अपनी पहली फ़ोटो सेट हो गई। और दूसरी फ़ोटो में आना है, दूसरी फ़ोटो में आपको स्प्लिट का ऑप्शन शो करेगा, तो सिंपली आपको यहाँ से स्प्लिट कर देना है, एक्स्ट्रा पार्ट को यहाँ से डिलीट कर देंगे।
लीड कर दिए। तीसरी फ़ोटो की बीट की लाइन में आ जाएंगे, यहाँ से भी आपको स्प्लिट का ऑप्शन शो होता है, ठीक है। तो आप स्प्लिट कर देंगे ये पार्ट को भी और उसको ऐसे लीड कर देंगे। फिर आप ये वाली फ़ोटो में आ जाएंगे, इसमें भी आपको एक लाइन शो करेगी बीट की, यहाँ स्प्लिट का ऑप्शन भी शो करेगा। स्प्लिट में क्लिक करके इस पार्ट को भी सिंपली लीड कर देंगे, लीड कर देंगे। फिर आप ये वाली फ़ोटो में आएंगे, इसमें भी आपको देखिए स्प्लिट का ऑप्शन शो हो रहा है, तो आपको स्प्लिट करके इस एक्स्ट्रा पार्ट को भी लीड कर देंगे, लीड कर देंगे। जो अपनी लास्ट वाली फ़ोटो है आप देखेंगे वो अपने साउंड से बाहर जा रही है, तो अपन को अपने साउंड के अकॉर्डिंग लेके आना है एकदम, और यहाँ से स्प्लिट कर देंगे, ये एक्स्ट्रा पार्ट को भी यहाँ से लीड कर देंगे। लीड कर दिए, लीड करने के बाद इसको अपन को थोड़ा सा जूम करना है। जूम करेंगे तो आपको सेकंड नंबर में ये प्लस आइकन शो करेगा, पहले वाले में नहीं जाना आपको, सेकंड वाले में आना है, ठीक है। इसमें क्लिक करना है, इसमें आप ये ब्लैक वाला या फिर ये वाइट वाला सेलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो मैं वाइट वाला सेलेक्ट करता हूँ और नीचे अपन को एक ऑप्शन में लाइव टू ऑल, इसमें आप क्लिक कर देंगे ना तो ये वाला आपका इफेक्ट सारे प्लस वाला आइकन में लग जाएगा। इस तरीके देखिए आपने सिर्फ एक में लगाया, लेकिन आप अप्लाई टू ऑल में क्लिक करेंगे तो सब में लग जाएगा, ठीक है। तो अपनी वीडियो एकदम बन के रेडी हो गई है। एक बार मैं आपको वीडियो प्ले करके दिखा देता हूँ। तो इस तरीके देखिए आपकी वीडियो बन जाती है। अब मैं इसको बताता हूँ आपको एक्सपोर्ट कैसे करना है। ऊपर आपको लिखा हुआ मिलेगा एक्सपोर्ट, उसमें आपको कर देना है क्लिक कर देंगे, यहाँ से आपकी वीडियो एक्सपोर्ट होना चालू हो जाएगी। जैसे आपकी वीडियो एक्सपोर्ट हो जाएगी यहाँ आपको क्लिक करना है सेव टू एल्बम में, तो जो आपकी वीडियो है वो आपके एल्बम में या फिर आपके गैलरी में शो होने लगेगी। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो में एक लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नया आए तो चैनल को भी सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा।